हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं एक खांसी की बहुत ही बढ़िया दवाई लेके आई हूँ और वो आप बनाएंगे और लेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। और ये खुशक खांसी के लिए है। खुशक खांसी कैसी भी हो, इस दवा से तुरंत आराम आ जाता है। इसको मैं भी ले रही हूँ, मेरे भी बहुत खांसी थी। अभी मैंने कल ही खुराक ली थी, उससे मेरे काफ़ी आराम मिल गया है। तो इसलिए मैंने सोचा आज इसकी वीडियो डाल के आपको दिखाती हूँ कि कैसे बनानी है। देखो, ये मैंने फ्राई पैन लिया है और इसमें एक पाव पानी 250 ग्राम मतलब इसमें मैंने डाल दिया है। और ये 2 चम्मच अलसी, जिसको फ्लैक्स सीड्स भी बोलते हैं, ये आपको दिखा रही हूँ मैं पास से। ये देखो, ये अलसी सीड्स, फ्लैक्स सीड्स भी बोलते हैं, तीसी भी बोलते हैं और अलसी भी बोलते हैं। हमने इसको 2 चम्मच मतलब 10 ग्राम के करीब हमने इसको ले लिया है और इसको 250 ग्राम पानी में हम डाल देंगे। ये मैंने इसमें डाल दिया है और अब गैस को ऑन करेंगे। ये गैस को ऑन कर दिया है और इसको धीमी गैस पे हमें पकाना है। तब तक ये पकता है, तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, कृपया वो ज़रूर करें। और जो भी मैं वीडियो डालती हूँ, अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को, पास पड़ोस में आप इसको शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठा सकें। क्योंकि जो भी मैं डालती हूँ बहुत कामयाब नुस्खे हैं, आप इनको आजमा कर देखें और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। तो अब इसको पकने में टाइम लगेगा, अब इसको पकने देते हैं। देखिए, पक के ये 25 ग्राम पानी रह गया है। हमें ये ध्यान रखना है कि हमें 10 ग्राम तो अलसी लेनी है और 10 ग्राम ही हमें इसमें मिश्री डालनी है। पकने के बाद 250 ग्राम पानी हमने लिया था, पकने के बाद ये 25 ग्राम पानी रखना है हमें और इसको हमने छलनी से छान लेना है। ये देखिए, मैंने छान लिया है। आज मेरा किचन का बल्ब ख़राब हो रखा है, इसलिए थोड़ी सी रोशनी कम आ रही है, लेकिन फिर भी दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। अब इसमें हमने 2 चम्मच खांड, देसी खांड, या हमने मिश्री भी हमने धागे वाली लेनी है, वैसी मिश्री कटिंग वाली नहीं लेनी, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। और ये एक जो पानी है, एक लेस इसमें आएगा, थोड़ा सा चिकनापन रहेगा इस पानी में, क्योंकि अलसी में चिकनाई होती है, वो इस पानी में चिकनाई आ जाएगी। थोड़ा ये लेसदार पानी बन गया है और इसमें हमने 2 चम्मच ये खांड मिला दी है। यह हम धागे वाली मिश्री का यूज़ करेंगे, चीनी बिल्कुल यूज़ नहीं करनी है इसमें। और इसको हमने मिला लिया है चम्मच के साथ। और अब इसको हमने गरम गरम ही, ज़्यादा गरम नहीं, सिप करके पीना है जैसे हम चाय पीते हैं। और आप देखना, इस दवा से आपको बहुत जल्द आराम आएगा। आप ये कहेंगे दीदी आपने बहुत बढ़िया दवाई बताई है। इसको पी के और आप इसको 1-2 घंटा कुछ खाना नहीं है, इसके साथ ये ध्यान रखना है, तभी दवाई असर करेगी। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।